हेलो एंड नमस्ते जी। आज हम बात करेंगे हिकअप के लिए या हिंचकी के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन्स कौन कौन सी है जो बहुत अच्छे से काम देती है। सबसे पहली है नक्स वोमिका। अगर डायफ्राम के प्रेशर की वजह से ऐसा कोई ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स उत्पन्न हो रहा हो तो नक्स वोमिका बहुत अच्छे से काम देती है हिंचकी को रोकने के लिए। दूसरी है इग्नेशिया अमारा। जिनको स्ट्रेस रिलेटेड हिंचकी होती हो, इमोशंस एकदम इमोशनल मोमेंट आ जाने की वजह से जिनको हिंचकी होती हो, उनको इग्नेशिया बहुत अच्छे से काम देती है। तीसरा है रटानिया। बॉडी के टेम्परेचर में सडन शूटअप होने की वजह से या सडन डाउन जाने की वजह से अगर हिंचकी स्टार्ट हुई है तो उसमें रटानिया करके एक मेडिसिन है जो बहुत अच्छी इफ़ेक्ट देती है हिंचकी को रोकने के लिए। चौथी है एमोनियम म्यूर। पांचवी है हायोस्काइमस एंड लास्ट वन है सिक्स्थ मेडिसिन है रननक्यूलस बल्बोस। अब ये रननक्यूलस बल्बोसस क्या है? ये तीनों जो लास्ट मैंने 4, 5 एंड 6th मेडिसिन जो मैंने बताई वो तीनों जनरल मेडिसिन्स हैं और जिनको कोई भी आइडिया नहीं है कि हमें क्या करना चाहिए या किस वजह से ये हिंचकी स्टार्ट हुई है, उनको ये मेडिसिन स्टार्ट करनी चाहिए जब भी हिंचकी बहुत ज़्यादा होती हो। और अगर 48 आवर्स के अंदर आपको हिंचकी ठीक ना हो किसी भी मेडिसिन की वजह से तो तुरंत आपको किसी भी एमडी फिजिशियन को दिखाना चाहिए। क्योंकि बड़े बड़े रीज़न्स भी होते हैं जिनकी वजह से ये चीज़ें स्टार्ट होती है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ ये छोटे रीज़न्स ही है जिनकी वजह से हिंचकी स्टार्ट हो सकती है। तो ज़्यादा डीप में जाने के लिए हमें इन्वेस्टिगेट करने के लिए एमडी फिजिशियन को दिखाना चाहिए। तो दैट्स इट। कोई क्वेरी हो तो मुझे बता सकते हैं। वीडियो अच्छे ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, अच्छे लगे तो लाइक भी कर सकते हैं। Thank you so much.